This lecture is about the instruction sets. We will discuss different types of instructions that will be used in our architecture. What are the functionality, description, operation, execution type of these different instructions. So we will discuss in detail what are the opcode, mnemonic of the instruction and description of the instruction in detail. So table 4.1 lists the complete instruction set. It will be shown in the next slide. We have different columns. Column 2 shows the most significant 4 bits of the opcode in hexadecimal form. ये वो 4 bits हैं, last 4 bits जो कि हमने instruction format में discuss किए थे, 16 bit के instruction format में. Bit number 12 से लेके जो 15 तक हमने discuss किए थे last lecture में, कि these 4 bits are reserved for the opcode and this 4 bits will be in the form of binary and also we can represent it in the form of hexadecimal number. The fifth bit, which is 0, it is not shown or it will not be used, and each opcode is identified by a symbolic name which is also termed as mnemonic. It is shown in column number 1. So this is the detailed instruction set of the simple computer. As we have mentioned in our previous lectures, that we are using a 16-bit computer system. So our instruction format, data format will also be of 16-bit of length. So starting from the first instruction, our first instruction will be HLT. It is the halt instruction having opcode 0 or a hexadecimal representation of 0. So 00 will be the opcode of this first instruction. If we represent in the form of binary, so we will represent in 4 bits binary number, that is all the bits will be 00 00 for the first instruction. तो spell instruction की जो description है वो ये है कि halt और pause ये दोनों same instruction को represent कर सकते हैं, करते हैं, और इनकी जो description है या इनकी जो execution होगी वो same होगी. मतलब ये होगा कि जहाँ पर हम program जिस assembly language program में जहाँ पर हम हैं वहीं पर हमने रुक जाना है. इस instruction में no operation perform होगा. जब ये instruction execute हो जाएगी तो उसके बाद हमने resume करना होगा अपना program जहाँ पर हमने pause लिया होगा. So we can also say that the second name of halt instruction is NOP instruction, that is no operation instruction. जो second instruction है having the opcode 1 और इसकी जो binary representation होगी वो होगी 0001 represent करेगा आपका opcode या binary representation of LDA instruction. इस instruction की description में हम ये बता सकते हैं कि data will be moved या copied from any memory location to the accumulator. तो description में आपको show हो रहा है कि data की जो arrow है, memory का जो arrow representation है वो towards the accumulator है. तो इसका मतलब ये है कि memory से data accumulator को copy किया जा रहा है. Next instruction is the STA instruction. STA instruction has the opcode 2 and this 2 is equivalent to 0010 in binary format. STA instruction is the opposite to the LDA instruction.
हमने एलडीए में कहा था कि डेटा फ्रॉम मेमोरी विल बी मूव टू एक्यूमुलेटर. इन एसटीए सेक्शन इट इज अपोजिट टू द एलडीए. एसटीए सेक्शन में जो भी एक्यूमुलेटर का डेटा होगा दैट विल बी मूव्ड या कॉपीड टू द मेमोरी. तो डिस्क्रिप्शन में आपको जो एरो शो होता हुआ नज़र आ रहा है फ्रॉम एक्यूमुलेटर टू द मेमोरी, ये एरो शो हो रहा है. जो भी डेटा है एक्यूमुलेटर से हम मेमोरी को ट्रांसफ़र कर रहे हैं या शिफ्ट कर रहे हैं. जो फोर्थ इंस्ट्रक्शन है दैट इज़ द ऐड इंस्ट्रक्शन विद ऑपकोड 3. इसका जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होगा वो 0011 की फॉर्म में है. और इसकी जो डिस्क्रिप्शन है वो ये है कि एक्यूमुलेटर का जो भी डेटा होगा इट विल बी एडेड विद द डेटा ऑफ एनी मेमोरी लोकेशन और एनी रजिस्टर. तो डिस्क्रिप्शन में हम शो कर रहे हैं एक तरफ हमने एक्यूमुलेटर शो किया हुआ है और उसके साथ ऐड हो रहा है किसी भी मेमोरी लोकेशन का डेटा. तो इसका रिजल्ट जो भी है, जो एडिशन होगी सबमिशन होगी, इसका रिजल्ट दोबारा से एक्यूमुलेटर में सेव होगा. तो डेटा विल बी एडेड एंड रिजल्ट विल बी स्टोर्ड और सेव्ड इन दी एक्यूमुलेटर. जो नेक्स्ट सेक्शन है वो टी सी ए है, टूस कॉम्प्लीमेंट ऑफ द एक्यूमुलेटर विद द ऑपकोड 4 एंड बाइनरी रिप्रेजेंटेशन इसकी होगी 0100 की फॉर्म में. इसकी डिस्क्रिप्शन जो है, डिस्क्रिप्शन में हम बता रहे हैं कि एक्यूमुलेटर का जो भी डेटा है उसका कॉम्प्लीमेंट लेंगे और उसके साथ 1 ऐड करेंगे. तो डेटा ऑफ एक्यूमुलेटर विल बी कॉम्प्लीमेंटेड एंड 1 विल बी एडेड विद दैट कॉम्प्लीमेंटेड डेटा. सो इट विल बी द 2's कॉम्प्लीमेंट ऑफ द एक्यूमुलेटर्स डेटा. तो टी सी ए जो इंस्ट्रक्शन है 2's कॉम्प्लीमेंट ऑफ द एक्यूमुलेटर, जब आप कोड 4 हो तो टी सी ए इंस्ट्रक्शन रिप्रेजेंट होगी. नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है जी बी आर यू. बी आर यू रिप्रेजेंट ब्रांच अनकंडीशनल इंस्ट्रक्शन विद द ऑपकोड 5 और इसकी जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होगी वो 0101 की फॉर्म में होगी. अनकंडीशनली कहीं पे हमने जंप करना हो किसी भी मेमोरी लोकेशन को तो बी आर यू इंस्ट्रक्शन यूज़ करते हुए हम ब्रांच कर सकते हैं ड्यूरिंग आवर प्रोग्राम. जो नेक्स्ट सेक्शन है इंस्ट्रक्शन नंबर 6 एंड इंस्ट्रक्शन नंबर 7, दीज आर दी कंडीशनल ब्रांचेस विच आर ब्रांच इफ पॉजिटिव एंड ब्रांच इफ नेगेटिव. अगर आप कोड हम कह सकते हैं कि 6 हो तो ब्रांच इफ पॉजिटिव जो नंबर है ये नंबर यूज़ होगा. और अगर आप कोड 7 हो तो ब्रांच इफ नेगेटिव ये इंस्ट्रक्शन यूज़ होंगी. किसको हमने पॉजिटिव और नेगेटिव चेक करना है? एक्यूमुलेटर की वैल्यू चेक की जाएगी. अगर एक्यूमुलेटर की वैल्यू ग्रेटर देन 0 है तो ये ब्रांच इफ पॉजिटिव की वैल्यू चेक की जाएगी. कि अगर एक्यूमुलेटर की वैल्यू ग्रेटर देन 0 है तो ब्रांच किया जाएगा फॉर बी आई पी इंस्ट्रक्शन. अगर एक्यूमुलेटर की वैल्यू लेस देन 0 है फॉर द सेकेंड इंस्ट्रक्शन बी आई एन, तो ब्रांच इफ नेगेटिव की जो इंस्ट्रक्शन है ये एग्जीक्यूट होगी. इनकी जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होगी वो 0110 की फॉर्म में है फॉर ब्रांच इफ पॉजिटिव एंड 0111 की फॉर्म में होगी फॉर ब्रांच इफ नेगेटिव. इंस्ट्रक्शन नंबर 8 और इंस्ट्रक्शन नंबर 9 जो आप कोड है दिस इज फॉर द आर डब्ल्यू डी एंड डब्ल्यू डब्ल्यू डी इंस्ट्रक्शन. आर डब्ल्यू डी एंड डब्ल्यू डब्ल्यू डी दीज आर द इंस्ट्रक्शन फॉर इनपुट एंड आउटपुट. इन इंस्ट्रक्शन की डिस्क्रिप्शन में हम देख सकते हैं कि रीड अ वर्ड इन टू एक्यूमुलेटर एंड राइट अ वर्ड फ्रॉम एक्यूमुलेटर. अगर हमें डेटा किसी इनपुट
पोर्ट से चाहिए तो हम RWD डेटा RWD इंस्ट्रक्शन के लिए यूज़ करेंगे, और अगर सिस्टम से डेटा हम आउटपुट पोर्ट को भिजवाना चाह रहे हैं तो इसके लिए इंस्ट्रक्शन WWD यूज़ होगी। जो आप कोड यूज़ होगा इन द फॉर्म ऑफ बाइनरी वो 1000 होगा, 1000, और RWD इंस्ट्रक्शन के लिए जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होगी नंबर बाइनरी सिस्टम के फॉर्म में नंबर जो लिखेंगे वो होगा 1001। नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है जी SHL, दैट इज़ दी शिफ्ट लेफ्ट इंस्ट्रक्शन, और इसी के साथ शिफ्ट राइट इंस्ट्रक्शन विद दी ऑपकोड ए एंड बी। जब ऑपकोड ए है तो इसकी बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है 1010, एंड ऑपकोड बी की जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है वो है 1011 की फॉर्म में। इन दोनों इंस्ट्रक्शन की डिस्क्रिप्शन में हम ये कह सकते हैं कि शिफ्ट लेफ्ट यानी SHL की इंस्ट्रक्शन की डिस्क्रिप्शन इस तरह है कि एक्यूमुलेटर के जो भी कंटेंट्स हैं इनको हमने लेफ्ट का शिफ्ट देना है वंस। जो भी कंटेंट्स हैं एक्यूमुलेटर के इनको हमने बाइनरी में कन्वर्ट करके और लेफ्ट तरफ वन का वन बिट शिफ्ट देंगे, और इसी तरह शिफ्ट राइट में जो भी एक्यूमुलेटर के कंटेंट्स होंगे उसको बाइनरी में कन्वर्ट करके वी हैव टू गिव वन बिट शिफ्ट टू दी डेटा ऑफ एक्यूमुलेटर। जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है विद दी ऑपकोड CDE and F, दीज फोर इंस्ट्रक्शंस आर फॉर द इंडेक्स रजिस्टर्स। जो इंस्ट्रक्शन है LDX विद ऑपकोड सी की जो बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है वो है 1100, और इसकी डिस्क्रिप्शन हम इस तरह बता सकते हैं कि वी आर मूविंग डेटा फ्रॉम मेमोरी टू द इंडेक्स रजिस्टर। कोई भी इंडेक्स रजिस्टर है, इंडेक्स रजिस्टर 1, 2 या 3 में से कोई भी सेलेक्ट किया जाएगा, इस इंडेक्स रजिस्टर को डेटा शिफ्ट किया जाएगा फ्रॉम दी मेमोरी लोकेशन। तो हम जो एरो देख रहे हैं दैट इज़ पॉइंटिंग फ्रॉम मेमोरी टू दी इंडेक्स रजिस्टर। सिमिलरली LDX इंस्ट्रक्शन के बाद STX इंस्ट्रक्शन है। STX इंस्ट्रक्शन इज़ अपोजिट टू दी LDX इंस्ट्रक्शन। इस तरह हमने LDX में कहा कि डेटा विल बी मूव फ्रॉम मेमोरी टू इंडेक्स रजिस्टर, STX में डेटा विल बी मूव फ्रॉम इंडेक्स टू मेमोरी लोकेशन या एनी रजिस्टर। तो अगर हम एरो को देखें तो एरो इज़ पॉइंटिंग फ्रॉम इंडेक्स रजिस्टर टू द मेमोरी। इसका ऑपकोड है D, और बाइनरी रिप्रेजेंटेशन होगी इन द फॉर्म ऑफ 1101। जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है विद द ऑपकोड ई, TIX इंस्ट्रक्शन है, एंड इट्स मीन दैट टेस्ट इंडेक्स इंक्रीमेंट। इंडेक्स रजिस्टर का जो भी डेटा है उस डेटा में 1 की हमने एडिशन करनी है, 1 इंक्रीमेंट करना है। तो जो भी इंडेक्स रजिस्टर का डेटा होगा उस डेटा में 1 ऐड होगा अगर हमारी इंस्ट्रक्शन है TIX। इसका अप कोड है ई और बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है 1100 की फॉर्म में। तो TIX इंस्ट्रक्शन हम यूज़ कर रहे हैं टेस्ट इंडेक्स इंक्रीमेंट। अच्छा जी, जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है दैट इज़ द TDX इंस्ट्रक्शन। TDX इंस्ट्रक्शन स्टैंड फॉर टेस्ट इंडेक्स डिक्रीमेंट। इसका जो ऑपकोड है वो F है। अच्छा, नेक्स्ट इन इंस्ट्रक्शंस को हमने 3 डिफरेंट क्लासेस में डिवाइड करना है डिपेंडिंग अपॉन द इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट। इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट के अगर हम सिर्फ ऑप कोड यूज़ कर रहे हैं जो कि लास्ट 4 बिट्स हैं तो जो इंस्ट्रक्शन की क्लास डिफाइन होगी दैट विल बी द 0 एड्रेस इंस्ट्रक्शन। यानी अगर सिर्फ ऑप कोड यूज़ हो रहा है तो ये 0 एड्रेस इंस्ट्रक्शन रिप्रेजेंट होगी, और इसके अलावा ऑप कोड के अलावा जो रिमेनिंग बिट्स हैं ये यूज़ नहीं होंगे। तो इस कैटेगरी में या इस क्लास में जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो हैं TCA टूस कॉम्प्लीमेंट, HLT हाल्ट,
एंड एस एच एल, शिफ्ट लेफ्ट शिफ्ट राइट, ये फोर इंस्ट्रक्शंस हैं जो कि वन एड्रेस इंस्ट्रक्शन इज द सेकंड क्लास ऑफ द इंस्ट्रक्शन। इस इंस्ट्रक्शन में जितने भी 16 बिट्स हैं इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट के, ये तमाम के तमाम यूज़ होंगे। द एड्रेस बिट्स, इंडेक्स रजिस्टर बिट्स, इनडायरेक्ट एड्रेसिंग बिट एंड ऑपकोड बिट, ये चारों फील्ड्स या चारों पार्ट्स इंस्ट्रक्शन फॉर्मेट के यूज़ होंगे। इन इस कैटेगरी में, इस क्लास में जो इंस्ट्रक्शन लाई कर रही हैं वो है एल डी ए, एस टी ए, एड, बी आर यू, बी आई पी, बी आई एन, एल डी एक्स, एस टी एक्स, टी आई एक्स एंड टी डी एक्स। ऑल ऑफ दी इंस्ट्रक्शन आर दी वन एड्रेस इंस्ट्रक्शन एंड दीज आर दी एग्जाम्पल ऑफ वन एड्रेस इंस्ट्रक्शन। जो नेक्स्ट क्लास है, थर्ड क्लास, दैट इज़ द इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शन। इससे पहले जो दो क्लासेस थी, जीरो एड्रेस एंड वन एड्रेस, इनमें हमने तकरीबन 14 इंस्ट्रक्शंस को यूज़ किया। जो रिमेनिंग दो इंस्ट्रक्शंस हैं, आर डब्ल्यू डी एंड डब्ल्यू डब्ल्यू डी, ये दोनों इंस्ट्रक्शन इस कैटेगरी में या इस क्लास में लाई कर रही हैं, इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शन की क्लास में। तो ये इंस्ट्रक्शन भी एक तरह से ज़ीरो एड्रेस इंस्ट्रक्शन के साथ इसको हम कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि इन इंस्ट्रक्शन में डेटा सिर्फ इनपुट या आउटपुट पोर्ट से हम रीड या राइट करेंगे, इनमें एड्रेसेस की इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो इस तरह ये थर्ड क्लास, जिसमें के इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शन यूज़ होंगी, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू डी और आर डब्ल्यू डी से रिप्रेजेंट कर रही हैं। तो इस तरह हम इन तमाम 16 इंस्ट्रक्शन को डिवाइड कर रहे हैं इन थ्री क्लासेस। वन इज़ दी ज़ीरो एड्रेस, दी अदर इज़ दी वन एड्रेस, एंड दी थर्ड इज़ इनपुट आउटपुट इंस्ट्रक्शंस।